अस्सलामुअलैकुम ब्यूटीफुल व्यूअर्स एंड वेलकम बैक टू योर चैनल टेक्नोलॉजी फॉर यू। आई नो गाइज, मैं काफ़ी देर बाद वीडियो बना रहा हूँ। आई गेस के 3 से 4 मंथ्स के बाद मैं वीडियो अपलोड करने जा रहा हूँ। तो वीडियो ना अपलोड करने की वजह क्या थी, मैं क्यों नहीं वीडियो अपलोड कर रहा था, मैं क्यों नहीं रेगुलर हो रहा था, तो इसकी वजह गाइज मैं आपको आज की वीडियो में नहीं बताऊंगा। उसके लिए गाइज मैं एक सेपरेट व्लॉग बना लूंगा जिसमें आपको मैं वजह भी बता दूंगा और आपको थोड़ी इंजॉयमेंट भी करवा दूंगा। तो चलते हैं आज की वीडियो के टॉपिक की तरफ। आज की वीडियो भी गाइज मैं बनानी बिल्कुल नहीं थी, लेकिन मैंने जो द्रास पीके से अपना मिस्ट्री बॉक्स मंगवाया हुआ था, फाइनली आज मुझे वो डिलीवर हो गया। जिन लोगों को गाइज मिस्ट्री बॉक्स के बारे में नहीं पता उनको मैं बताता चलूं कि मिस्ट्री बॉक्स में गाइज डिफरेंट कैटेगरीज के आपको प्रोडक्ट मिलते हैं द्रास.pk से। आप द्रास.pk से इसे ऑर्डर करते हैं। अब मेरा जो चैनल है वो है टेक के रिलेटेड, तो मैंने टेक के रिलेटेड मिस्ट्री बॉक्स मंगवाया है। इसमें गाइज जूड़ी के रिलेटेड मिलता है, मेकअप के रिलेटेड, जिस टाइप का आपका चैनल है आप उसके रिलेटेड मिस्ट्री बॉक्स मंगवा सकते हैं। और गाइस मिस्ट्री बॉक्स में ये होता है कि आप लोगों को कुछ भी नहीं पता होता कि बॉक्स के अंदर क्या है। अब मैंने मंगवाया टेक के रिलेटेड, अब मुझे कुछ भी नहीं पता कि इसके अंदर क्या है। मिस्ट्री बॉक्स के शॉपर भी निकल सकते हैं, उसके बाद कुछ हैंड फीस वगैरह भी निकल सकती हैं, टेक के रिलेटेड कुछ सामान भी निकल सकता है। और इसकी गाइस प्राइसेस भी डिफरेंट होती हैं। मैंने जो मंगवाया है वो है 100 रुपीज़ का, और इसमें आपको प्रॉफिट भी होता है, लॉस भी होता है। उसके बाद जो मैंने मंगवाया इसकी प्राइस थी 100 रुपीज़ और उन्होंने कहा हुआ था आपको प्रॉफिट तकरीबन 200 तक होगा। और इसमें 3 आइटम्स थी। अब देखते हैं, इनको अनबॉक्स करते हैं और देखते हैं हमें कौन कौन सी आइटम मिली हैं और हमें प्रॉफिट हुआ है या लॉस। तो ये मेरा फर्स्ट मिस्ट्री बॉक्स की अनबॉक्सिंग है। अगर आप लोगों को पसंद आएगी तो मैं और ज़्यादा मिस्ट्री बॉक्स मंगाऊंगा, महंगे वाले भी मंगवा लेंगे। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आई तो उनकी भी अनबॉक्सिंग करेंगे। उसके बाद मैंने PUBG के लिए ट्रिगर्स भी ऑर्डर किए थे, वो भी मिल चुके हैं मुझे और उनकी भी आज अनबॉक्सिंग करने वाले हैं। तो आज की वीडियो गाइस ओवरऑल बहुत ही एक कमाल की वीडियो होने वाली है, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। तो चलिए गाइस बिना टाइम वेस्ट किए आज की इस अमेजिंग वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम अनबॉक्स करने जा रहे हैं PUBG ट्रिगर्स को। ये मैंने द्रास पीके से ऑर्डर किए हैं और द्रास पीके पे ये गाइस चीपेस्ट ट्रिगर्स थे, सबसे चीप यही थे द्रास पीके पे और मैंने ऑर्डर किया है। अब इनकी प्राइस की बात करते हैं तो ये है 175 शिपिंग डाल के। तो चलें इसे अनबॉक्स करते हैं और देखते हैं क्या हमारे ट्रिगर सही हैं भी कि नहीं, काम करेंगे भी कि नहीं, और कहीं टूटे तो हुए नहीं कि हमें सही डिलीवरी मिली है। तो चलें इन्हें अनबॉक्स करते हैं। तो ये आ गई हमारे पास सीजर, तो इस साइड से हम काट लेते हैं इसे। तो ये आ गए हमारे ट्रिगर्स और पैकेट के अंदर कुछ भी नहीं। तो ये आ गए हमारे ट्रिगर्स, इन्हें तो इसे ओपन करते हैं। अब तो ये हैं गाइस चाइना के ट्रिगर्स। यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ चाइनीज लिखी हुई है जो कि मुझे पढ़नी नहीं आती है, क्योंकि चाइना से देख रहा है तो प्लीज़ बता दिए क्या लिखा हुआ है। चलें इसे निकाल लेते हैं यहाँ से। ओके जी, तो ये हैं जी हमारे ट्रिगर्स PUBG के। यहाँ पे आप देख सकते हैं। अगर हम गाइस अब इनकी क्वालिटी की बात करते हैं तो ये प्लास्टिक के हैं, काफ़ी लाइट वेट हैं, प्लास्टिक के बने हुए हैं। उसके बाद यहाँ से आप इनकी शूटिंग कर सकते हैं। उसके बाद ये जो पीछे आप लॉक का ऑप्शन देख रहे हैं ये इसलिए होता है जब अपने फ़ोन पे इन्हें लगाएं तो ये सही तरह फिट हो जाते हैं आप जब इसे लॉक करते हैं। तो पहला प्रोडक्ट तो गाइस मेरे द्रास पीके से सही रिसीव हो गया है और काफ़ी अच्छे ट्रिगर्स हैं PUBG के लिए। अगर आप लोगों ने इन्हें बाय करना है तो मैं डिस्क्रिप्शन में इनका लिंक दे दूँगा। ये चीपेस्ट ट्रिगर है द्रास.pk पे, तो आप वहाँ से जाके इसे बाय कर लीजिएगा। अब हम अनबॉक्स करने वाले हैं अपने मिस्ट्री बॉक्स को। गाइस ये तो बॉक्स में आता है पर मुझे इन्होंने शॉपर में दिया है, आई डोंट नो व्हाई। बॉक्स में इन्होंने मुझे डिलीवर नहीं किया, ये एक पैकेट में है। आपको इसकी प्राइस चेकआउट करवा सकते हो, यहाँ पे आप देख सकते हैं 129 रुपीज़ है। तो चलें इन्हें अनबॉक्स कर लेते हैं और देखते हैं हमें क्या प्रॉफिट हुआ है, क्या लॉस होता है, क्या हमें कुछ काम की चीज़ मिलती भी है कि नहीं टेक के रिलेटेड, या शॉपर ही मिलते हैं। तो चलें इन्हें अनबॉक्स कर लेते हैं। मैं यहाँ से इसे कट कर लेता हूँ। ओके जी, अंदर एक पेपर था, मैंने पेपर भी कट कर दिया है माशाल्लाह। अब इस पेपर पे प्रोडक्ट के रिलेटेड सारी डिटेल्स लिखी हुई हैं। उसके बाद देख लेते हैं अब हमारा मिस्ट्री बॉक्स हमें क्या मिला है।
व्हाट इज। चलें ओपन करते हैं, देखते हैं क्या है। ये तो चले हो गया बैक के लिए, होल्डर है। उसके बाद ओके सिम इजेक्टर टूल्स हैं। तो ये हमारे दो प्रोडक्ट निकले अंदर से, एक है फ़ोन होल्डर जो है एप्पल वालों का, और एक है ये सिम इजेक्टर टूल्स। और मैंने ये परचेज़ किया है 100 रुपीज़ में। तो आई गेस के मेरे पैसे पूरे हो गए। अब Draz.pk पे इनकी प्राइस मैं चेकआउट कर लेता हूँ क्या है। होल्डर की प्राइस की बात करते हैं तो यहाँ पे ये आ गई है होल्डर की प्राइस। तो ये है गाइस 70 रुपीज़ का मोबाइल होल्डर एप्पल वालों का। हमारा भी ये वाला ही है, किधर गया, ये है, और सेम वही है 70 रुपीज़ के अंडर। और अगर हम इस सिम इजेक्टर टूल की बात करते हैं तो ये है 30 रुपीज़ का। तो मीन्स के हमारे 100 रुपीज़ पूरे हो गए, हमें कोई लॉस नहीं हुआ, ना प्रॉफिट हुआ है, हमारे मीन्स के हमारे पैसे पूरे हो गए। तो मुझे तो काफ़ी अच्छा लगा है मिस्ट्री बॉक्स। चलो मुझे कोई लॉस तो नहीं हुआ, क्योंकि मैंने काफ़ी ज़्यादा वीडियो देखी जिनमें लोग कह रहे थे हमें लॉस हुआ है, हमें इतने पैसे लॉस हो गए, हमारे कुछ भी नहीं निकला अंदर से। तो मेरे साथ तो ऐसा कोई सीन नहीं हुआ। तो अगर आप लोग चाहते हैं मैं और मिस्ट्री बॉक्स लेके आऊँ तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दो। 50 लाइक काफ़ी हैं, 50 को लाइक्स चाहिए मुझे नेक्स्ट मिस्ट्री बॉक्स के लिए। तो आज की वीडियो में इतना ही। सो आई होप गाइस आप लोगों को मेरी आज की वीडियो पसंद आई होगी। अगर आप लोगों को मेरी आज की वीडियो पसंद आई है तो प्लीज इसे लाइक और अपने फ्रेंड के साथ शेयर जरूर कीजिएगा। इस साइड पे मेरे चैनल का फेस आ रहा है, उस पर क्लिक करके आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और बेल आइकन को गाइस लाजमी दबाइएगा ताकि मैं जो भी नई वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपको रिसीव हो जाए। तो आज की वीडियो में इतना ही गाइस, थैंक यू फॉर वॉचिंग, अल्लाह हाफिज एंड सब्सक्राइब।